नमस्कार, मैं हूं इंद्रजीत फ्रॉम पंजाब। मेरे फादर को पैरालाइज अटैक आया था और मेरी मदर को हार्ट की प्रॉब्लम थी, उनको सांस चढ़ती थी। हमने DIP डाइट फॉलो की 2-3 महीने और वो बिल्कुल कवर हो गए थे पिछले साल। सो डॉक्टर विष्णु भाई चौधरी जी की जो डाइट है बिल्कुल अच्छी है। डोंट रेस्ट हिम, प्लीज़ डोंट रेस्ट हिम। अगर आपको मेरे बताए हुए DIP डाइट, नाइस प्रोटोकॉल या पोस्चरल मेडिसिन से कभी कोई लाभ मिला है और अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप अपना एक वीडियो टेस्टिमोनियल मुझे व्हाट्सएप कीजिए 9871186229 पर। धन्यवाद।